मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी का सिरप पीने से कई बच्चों की मौत का मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि कुछ खांसी के सिरप पीने की वजह से दर्जनों बच्चों के लीवर और दूसरे अंग फेल हो गए, जिससे उनकी मौत हो गई। हेलो साथियों, जैसे कि आपने इस न्यूज़ के अंदर देखा कि ये कप सिरप की वजह से कई बच्चों की जानें जा रही हैं, इसीलिए इस सिरप का यूज़ कम करें। इस सिरप की वजह से बच्चों में लीवर फेलियर तथा सांस में प्रॉब्लम और उल्टी, जीव दौरा तथा शरीर पे पूरे चेकते हो जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे बेहोशी की कंडीशन में चले जाते हैं। इसीलिए इस सिरप का बिल्कुल कम यूज़ करें।